क्या होता है बोलो? पेन हो रहा है मेरे को यहाँ से ये जो है यहाँ तक। कौन सी मूवमेंट? फ्रंट एंड बैक। और साइड टू साइड? साइड में नॉर्मल है, मतलब एकदम नॉर्मल। नॉर्मल है, सिर्फ ऊपर नीचे में दिक्कत आती है। हाथ ऊपर करो दोनों। इसमें पेन है? नहीं है। सोने में दिक्कत आती है? लेटते हो स्ट्रेट लेट? नहीं। इसमें नहीं। अभी उठने में? नहीं। एग्जैक्ट पेन कहाँ पे है? ठीक। बोलो अभी कैसा है? रिलैक्स?